Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. ये हमारा नज़ारा, हमारे गांव का नज़ारा। इक्कीस से सभी ये चले हम लोग मछली। चाहते हैं डेंजर जोन। ये है जंगली कुकड़ी। खाते हैं ये वाला को। दीपावली छुट्टी में अच्छा है। All I'm saying आगे आगे वहाँ ऊपर।